जय हिंद एवरीवन। इस वीडियो में हम आपकी डेस्ट यानी कि डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट जो कि सीजीएल मेंस में हुआ है उसके रिगार्डिंग आपके जितने भी डाउट हैं आपको अश्योर करना चाहूँगा कि वीडियो पेशेंस के साथ कंप्लीटली देख लीजिए। एक भी डाउट आपका नहीं बचेगा। आपने कितना भी टाइप किया हो, कितना भी एरर हो, आपका जो भी आपका डाउट है वो पूरा कंफर्म आप क्लियर होके जाओगे वीडियो के बाद। तो देखिए, सबसे पहले डेस्ट क्या होता है। डेस्ट एसएससी ने इस बार क्या है यानी कि डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट ये मैंडेटरी कर दिया सभी पोस्टों के लिए। मैंडेटरी यानी अनिवार्य, यानी कि इसमें आपको पास होना ही होना है। तो देखिए, उसके बाद में भी इन्होंने दो तरह की पोस्ट यहाँ पे बता दी आपको। एक तो डेस्ट वाली पोस्ट, एक नॉन डीएसटी पोस्ट। तो वो कौन कौन सी है और उनमें क्या डिफरेंस है वो देख लीजिए। तो सबसे पहले तो ये जो आपका डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट है ये मैंडेटरी है यानी कि अनिवार्य है फॉर ऑल द पोस्ट। यानी कि यदि आप स्पीड टाइपिंग नहीं कर पाते हो तो आप फिर किसी भी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे सीजीएल मेंस में। और इसमें क्या होता है, आपको 2000 की डिप्रेशन से दबानी होती है यानी कि लेटर्स 2000 लेटर्स इन 15 मिनट्स 15 मिनट में। देखो, इन्होंने बताया है कि हमारे पास दो तरह की पोस्ट है एसएससी में। एक तो वो पोस्ट जिनके लिए डेस्ट अनिवार्य पहले होता था और एक वो पोस्ट जिसके लिए इन्होंने इस बार कंपलसरी कर दिया। यानी दो तरह की पोस्ट है। एक में तो ये हायर स्टैंडर्ड यानी कि ज़्यादा कट ऑफ रखेंगे और बाकी जितनी भी आपकी पोस्ट बच गई उन सभी में मिनिमम मार्क्स ये रखेंगे। और मिनिमम भी इन्होंने बताया है कि कितना रखेंगे। तो सबसे पहले हम वो पोस्ट देखते हैं डेस्ट वाली जिनके लिए ये हायर स्टैंडर्ड रखेंगे। इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में मैंने ये जो लाइन है नोटिफिकेशन से कॉपी की है और नोटिफिकेशन में 13.8.11.4 इस पैरा में यहाँ पे इन्होंने क्या लिख रखा है वो देखिए। इन्होंने लिख रखा है कि वाहिल शॉर्ट लिस्टिंग द कैंडिडेट्स फॉर द पोस्ट वेयर ईदर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी इज प्रिस्क्राइब्ड। यानी कि जहाँ पे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट यानी कि सीपीटी बताया गया है या फिर और यहाँ पे दे रखा है वियर डेस्ट इज प्रिस्क्राइब। यानी कि या तो सीपीटी बताया गया है जिन पोस्टों के लिए और या फिर डीईएसटी बताया, यानी दोनों में से यदि कोई एक भी अनिवार्य है तो उन पोस्टों में क्या होगा। उनमें एक तो आती है टैक्स असिस्टेंट इन सीबीआईसी और सीबीडीटी, यूडीसी आती है आपकी, एसएससी आती है। और इन सभी पोस्टों में क्या होगा, हायर स्टैंडर्ड होगा। तो देखिए, आपका डाउट बन रहा था कि जो पीए और एसए की पोस्ट है यानी कि पोस्टिंग असिस्टेंट और शॉर्टिंग असिस्टेंट वो डेस्ट के अंडर आती है या नहीं। तो वो देख लिए, इन्होंने पहले ही बता दिया। यहाँ पे इन्होंने बता दिया एज मेंशन्ड एज पैरा 13.8.10। यानी कि जो पोस्ट 13.8.10 उसमें बताई गई है पैरा में वो सभी पोस्ट भी डेस्ट वाली कैटेगरी में आएगी। तो वो देख लेते हैं वो कौन कौन सी पोस्टें हैं। तो देखो, आपका जो पैरा इन्होंने बताया है 13.8.10 इसमें इन्होंने लिख रखा है कि मॉड्यूल 1 ऑफ सेक्शन 3 ऑफ पेपर फर्स्ट दैट इज कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट इज मैंडेटरी बट क्वालिफाइंग इन नेचर। यानी कि जो आपका कंप्यूटर का टेस्ट था वो मैंडेटरी है, सभी के लिए अनिवार्य है, लेकिन क्वालिफाइंग है यानी कि इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे। हाउ एवर, हालांकि वाहिल शॉर्ट लिस्टिंग द कैंडिडेट्स फॉर द पोस्ट वियर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी इज प्रिस्क्राइब। यानी कि जहाँ पे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट बताया गया है दैट इज असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर इन सीएसएस, एमईए, EFHQ, assistant in serious fraud investigation offices under the Ministry of Corporate Affairs, assistant in the Ministry of Mines, assistant in Indian Meteorological Department, inspector in CGST and Excise, inspector preventive officer and inspector in CBIC, postal assistant, sorting assistant in Department of Post. Higher qualifying standard will be set. तो यहाँ पे देख लीजिए, आप जिनको भी डाउट था, काफ़ी सारे स्टूडेंट डाउट कर रहे थे और ये बोल रहे थे कि ऐसा है कि जो पीए ऐसे हैं उनके लिए डेस्ट अनिवार्य नहीं है। तो यहाँ पे देख लो, ये कंपलसरी है। इन्होंने पहले ही बोल दिया कि जितनी भी पोस्ट 13.8.10 पैरा के अंडर आती है यानी कि जो सीपीटी पोस्ट है उनके लिए भी डेस्ट कंपलसरी है, यानी कि वो डेस्ट के लिए हायर स्टैंडर्ड रखेंगे। तो आई होप कि आप जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ वो समझ गए होंगे। अब बात करते हैं कि ये हायर स्टैंडर्ड इनका क्या है, कितना ये रखते हैं, पहले कितना रखते थे, इस बार इन्होंने कितना बोला है, और कोई भी एक पोस्ट लेने के लिए हमें कम से कम कितना वहाँ पे टाइप करना चाहिए था। तो वो सभी यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो देखो, जैसा कि इन्होंने बताया है कि मिनिमम, यानी कि ये क्या इन्होंने बताया है कि मिनिमम आपका यदि जनरल कैटेगरी है कोई भी एक पोस्ट लेने के लिए, जैसे इन्होंने पहले ही बोल दिया कि मैंडेटरी है ये जो टाइपिंग है, यानी यदि आप टाइपिंग में फेल होते हो तो आपको कोई भी पोस्ट अलॉट नहीं की जाएगी, चाहे फिर आपके 390 में से 390 ही स्कोर क्यों ना हो। तो टाइपिंग क्या है, मैंडेटरी है। तो इन्होंने बोला है कि यदि जनरल कैटेगरी से आप हो
और आपने 20% एरर कर दी है, यानी कि जो 2000 की डिप्रेशन वाला हमने जो आपको पैसेज दिया था टाइप करने के लिए, यदि आपने 20% उसमें से छोड़ दिया या फिर मान लीजिए आपने गलत कर दिया, वो दोनों एक ही कैटेगरी में आएगा। या तो आपने टाइप नहीं किया, वो भी एरर बन जाएगा, या फिर आपने कुछ लिखना कुछ और था, उसकी जगह लिख कुछ और दिया, वो भी एरर बन जाएगा, या फिर कुछ स्टूडेंट्स ने तो रीटाइप कर दिया, तो वो भी एरर बन जाएगा। तो तीनों तरफ से वो एरर ही बनेगा। तो 20% आपका एरर अलाउ है। यानी कि यदि आप जनरल कैटेगरी से हो और आपने 1600 की डिप्रेशन वहाँ पे प्रेस किए हैं, तो आप किसी न किसी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। डीएसटी के लिए नहीं, नॉन डीएसटी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो, यानी कि आप आउट नहीं किए जाओगे। यदि बात करें ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की, तो इसमें है ये 25%। यानी कि यहाँ पे ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में 25% यदि आपने एरर कर दी है तो वो चल जाएगा। यानी कि 1500 आपके की स्ट्रोक्स होने चाहिए। और ये 1500 और 1600 कैसे बताए हैं, ये है 100% एक्यूरेसी। ऐसा नहीं है कि आप 1500 तो करके आ गए ओबीसी में, लेकिन इसमें से भी आपके 10 लेटर गलत लिख दिए, यानी कि आपको लिखना था इन और आपने लिख दिया एनआई, तो वो भी क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा, एरर में काउंट होगा। तो वो है, यानी कि ये जो है मिनिमम, ये तो आपका 100% एक्यूरेसी के साथ में होना चाहिए। तो यदि 1500 की स्ट्रोक्स आपने वहाँ पे लगा के आए हो विद 100% एक्यूरेसी, तो आप यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल हो जाओगे। यदि बात करें अदर कैटेगरीज की, आपका एसटी हो गया, एससी हो गया, पीडब्ल्यूडी हो गया, अदर जितनी भी कैटेगरीज हैं, उनमें आपको 1400 की डिप्रेशन दबाने थे एटलीस्ट विद 100% एक्यूरेसी। अब आप समझ लो, कोई स्टूडेंट ये बोलेगा कि मैंने तो यहाँ पे, जैसे मैं एसटी से बिलोंग करता हूँ, 1 मिनट, और मैंने यहाँ पे 1450 यानी मेरे स्ट्रोक्स हो गए थे वहाँ पे टाइपिंग में, 1450 हो गए थे, मुझे चाहिए 1400। लेकिन ये 1400 कैसे होने चाहिए 100% एक्यूरेसी के साथ। मान लीजिए इस 1450 में इसने 51 गलत टाइप कर दिए लेटर्स, गलत स्ट्रोक्स दबा दिए 51, तो ये कितने हो गए, 1399 हो गए ना, 1399, यानी कि कम हो गया वो 1400 से, तो ये आउट हो गया यहाँ पे। तो ये है, यानी कि आपके 100% एक्यूरेसी के साथ होना चाहिए, इतना तो एटलीस्ट। उसके बाद बात करते हैं कि जो डेस्ट पोस्ट है, यानी कि जैसे कि पोस्टिंग असिस्टेंट है, sorting असिस्टेंट है, टैक्स असिस्टेंट, ये वो पोस्ट है जिनकी सबसे ज़्यादा वैकेंसी है और सबसे कम कट ऑफ जाएगी। और कम कट ऑफ जाने का रीज़न एक ये भी है कि इसमें मैंडेटरी है क्या, डेस्ट मैंडेटरी है, यानी कि इसमें आपको इतनी छूट नहीं मिलेगी। पहले क्या होता था 2020 में और 19 में, 18 में सीजीएल में, इन सभी पोस्ट के लिए, यानी कि यदि आप डेस्ट वाली पोस्ट के लिए जाना चाह रहे हो तो फिर आपको 5% से ज़्यादा एरर अलाउ नहीं होगा। इस बार हो सकता है कि ये इनका माइंड चेंज हो जाए तो 5 से 7% भी जनरल वालों को दे दे, बल्कि अब से पहला ऐसा हुआ नहीं है। यानी 5% आप मान के चलो, ये मैक्सिमम छूट देंगे जनरल वालों को, ओबीसी वालों को और ईडब्ल्यूएस वालों को 7%। अदर्स की बात करें तो ये 10% होता है एसएससी के केस में। यानी कि यदि आप पीए, एससी और टीए इनके थ्रू आप कोई एक जॉब लेना चाह रहे हो और आपके कम मार्क्स हैं, तो आपके जनरल में 100% एक्यूरेसी के साथ में 1900 की स्ट्रोक्स होने चाहिए थे। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में 1860। अदर्स कैटेगरी यानी जितनी भी आपकी अदर एससी एसटी जो आपकी कैटेगरीज बच गई हैं, उनके लिए आपकी 1800 की स्ट्रोक्स विद 100% एक्यूरेसी होने चाहिए थे। तो आई होप फ्रेंड्स अब आप क्लियर हो चुके होंगे और आपको अपना जो अनुमान है वो भी लग गया होगा कि आप कितने करके आए हो और कितना उसमें एरर था। तो अब आपका कोई डाउट रहना नहीं चाहिए, बट फिर भी यदि आपका कोई डाउट है, आप मुझसे पर्सनली पूछना चाहते हो, तो भाई कमेंट कर देना, मैं आपको रिप्लाई कर देता हूँ सभी को, जो भी आपका डाउट है, कुछ पूछना हो। और हाँ, कट ऑफ के रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाई थी, आपने काफ़ी पसंद किया है, ऑल्दो मैंने उसमें बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था कि इस वजह से कट ऑफ कम जाएगी, और ये भी आप फैक्टर देख सकते हो, इसकी वजह से भी पीए, एसए और टीए की कट ऑफ कम जानी है। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो सीपीटी पे होगी, यानी सीपीटी की कट ऑफ ये हायर कितनी रखने वाले हैं। तो ये है हायर कट ऑफ, ये 5%, 7% और 10%, जैसा कि एसएससी का ट्रेंड है। तो ये कितनी हायर कट ऑफ रखने वाले हैं सीपीटी के लिए, वो नेक्स्ट वीडियो होगी। तो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग, और प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर सकते हो एसएससी के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, जय हिंद, जय भारत।